खांसी के इलाज के लिए परमानेंटली अगर हो रहा है तो सबसे अच्छा रहेगा कि लौंग क्लोव का रेगुलर सेवन कीजिए। हमेशा अपने मुंह में एक लौंग साइड में किधर भी दबा के रखिए, और उसके लिए कुछ एक्सरसाइजेस बता देते हैं। वो आपका खांसी धीरे धीरे 1 हफ्ते के अंदर 10 डेज में ठीक हो जाएगा। आराम से सीधा होके किसी भी चेयर पे या आराम से कैसे भी पद्मासन में बैठ जाइए। गर्दन को पूरा कंधा ढीला करते हुए, पूरा छोड़ते हुए, पूरा ढीला छोड़ते हुए सर को पीछे लेकर जाएंगे, पूरा पीछे, पूरा पीछे रोक के रखेंगे। थोड़ी देर रोक के रखेंगे और उसे धीरे धीरे लेकर आएंगे ठुड्डी को पूरे कंठ के अंदर में, और घर्षण के साथ ऐसे दबाकर रोज 10 बार करने से धीरे धीरे कंठ गला साफ होगा और खांसी में बहुत धीरे धीरे राहत हो जाए। 7 डेज के अंदर ऑलमोस्ट पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। तो इसको रेगुलर प्रैक्टिस कीजिए। थैंक यू।